मुसलमानों को खुश करने के लिए बीजेपी ने हिंदुओं के वोट छोड़ दिए। देखिए मेरी बात सुनो, हिंदुओं को ना खुश कर दिया बीजेपी। राजनीति जो होती है ये हिंदू और मुसलमान के नाम से राजनीति नहीं होती है। रैना साहब, कश्मीर से लगातार फ़ोन कॉल्स आते हैं, आप ही के भाई बंधु हैं, आपके अजीज़ ऑल जम्मू बेस रिजर्व्ड कैटेगरी के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो पूछ रहे हैं कि हमारी पॉलिसी फ्रेमिंग हो चुकी है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन में देरी क्यों, कब होगा? चलिए कोशिश करेंगे जल्दी हो। से रिलेटेड वो ये है कि कर्नाटका में भी आज वही कांग्रेस पार्टी द्वारा सिस्टम अपनाया गया है जो झारखंड और राजस्थान में अपनाया गया था। 2.5 साल के लिए सिद्धरमैया और डीके शिव कुमार जी को सीएम की कुर्सी पर ये कांग्रेस का इंटरनल मसला है। वो सिद्धारमैया जी को बिठाए या डी कुमार को बिठाए, हमें क्या लेना देना। कितनी सच्चाई है कि कितनी सुनवाई है, क्या कहेंगे? क्यों नहीं है, ये जो जनमानस इतनी जनता यहाँ आती है, इनके मसले हल होते हैं तो आती है ना। नमस्कार, मैं प्रशांत सरीन आप सभी जम्मू कश्मीर वासियों का द टाइपराइटर के इस स्पेशल सेगमेंट में तहे दिल से स्वागत करता हूं। इस वक्त जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है वो किसी परिचय की मोहताज तो नहीं, पर फिर भी आपकी जानकारी के लिए एक बार बता दें कि हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्री रविंद्र रैना जी। रैना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। धन्यवाद। टाइपराइटर की ऑडियंस के हमेशा से फेवरेट रहते हैं आप, तो क्या कहना चाहते हैं सबसे पहले? मैं धन्यवाद करता हूँ आपका, शुक्रिया, मेहरबानी जी। जनाब, कश्मीर के दौरे लगातार बढ़ते जा रहे हैं रैना साहब के, ऐसा क्यों है? जम्मू वाले पूछना चाहते हैं, G20 जानते हैं हम सर पर है, आप भी अपना योगदान दे रहे हैं, पार्टी योगदान दे रही है बढ़ चढ़कर, लेकिन रैना साहब जम्मू कश्मीर वासी जो हैं वो जानना चाहते हैं जम्मू में, खासतौर पर जम्मू की जो ऑडियंस है, जम्मू के जो लोग हैं वो आपको देखिए, जम्मू और कश्मीर एक यूनिट है, ये कोई 2 यूटीज या कोई 2 स्टेट्स नहीं है। जम्मू कश्मीर एक है और मैं जम्मू कश्मीर के अध्यक्ष के नाते से काम करता हूँ। जम्मू में भी काम करता हूँ, कश्मीर में भी जाता हूँ। और जम्मू के लोग ग्राउंड लेवल पर आपको मिस कर रहे हैं, कहाँ मैं महीने में 20 दिन जम्मू होता हूँ, 10 दिन कश्मीर होता हूँ, तो लोगों से मिलता हूँ। रैना साहब, लोग कह रहे हैं बिजली का बिल भरवाने रैना साहब जाते हैं तो हमें दिख जाते हैं, लेकिन ऐसे नहीं दिख रहे हैं। ये मैं कहाँ जाऊँ, मैं यहाँ ऑफिस में हूँ। सुबह का आप कितने बजे से इंतजार कर रहे हो? कितने बजे का? लगभग 2-3 घंटे। 3 घंटे हो गए, तो 3 घंटे में मैं किससे मिल रहा हूँ? लोगों से मिल रहा हूँ। तो मेरे ऑफिस में डेली 6-8 घंटे मेरा पब्लिक दरबार होता है, जहाँ पूरे जम्मू कश्मीर के लोग यहाँ आते हैं। रात के 10-10 बजे लोगों की बात सुनता हूँ, उनके मसले हल करता हूँ। रैना साहब, आज इधर उधर की बात ना कर एक निजी सवाल पूछना चाहेंगे जो जनता का है, जनता के दिमाग में है लंबे अरसे से। तमाम प्रदर्शन हुए हैं बड़े पैमाने पर जम्मू कश्मीर के अंदर, जम्मू प्रोविंस के अंदर भी, कश्मीर प्रोविंस के अंदर भी, लेकिन आज की डेट में जो युवक हैं, जो हमारे जितने भी तमाम जम्मू कश्मीर के मूल रूप से निवासी हैं, वो ये कह रहे हैं कि रैना साहब सुन लेते हैं लेकिन रैना साहब की ऊपर सुनवाई नहीं है, केंद्र में सुनवाई नहीं है, हर जगह। तभी तो इतना लोग क्यों आते? लोग कह रहे हैं कि रैना साहब के पेट में भी रैना साहब बहुत सारा दर्द छुपा कर बैठे हैं। रैना साहब अपनी परेशानी किसको बताएं? रैना साहब रोज सुबह 4 बजे उठता है, योग करता है, शुद्ध जल का इस्तेमाल करता हूँ, प्राणायाम करता हूँ, मेरा बिल्कुल एकदम टनाटन फिट, कोई परेशानी नहीं। तो इस बात में कितनी सच्चाई है कि कितनी सुनवाई है, क्या कहेंगे? क्यों नहीं है, ये जो जनमानस इतनी जनता यहाँ आती है, इनके मसले हल होते हैं तो आती है ना। और रैना साहब, एक प्रश्न है कर्नाटक से रिलेटेड, वो ये है कि कर्नाटका में भी आज वही कांग्रेस पार्टी द्वारा सिस्टम अपनाया गया है जो झारखंड और राजस्थान में अपनाया गया था। 2.5 साल के लिए सिद्धरमैया और डीके शिव कुमार जी को सीएम की कुर्सी पर। ये कांग्रेस का इंटरनल मसला है। वो सिद्धारमैया जी को बिठाए या डी कुमार को बिठाए, हमें क्या लेना देना, ये उनका अपना घर का मामला है भैया, इंटरनल पॉलिटिक्स है उनकी। लेकिन जम्मू कश्मीर की आवाम सर ये जानना चाहती है कि भारतीय जनता पार्टी से क्या सर भारतीय जनता पार्टी कब तक वहां पर सरकार रहने देगी कांग्रेस पार्टी की? भैया, मैं जम्मू कश्मीर का अध्यक्ष हूँ, मैं कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष थोड़ी हूँ। और दूसरा, कांग्रेस को जनता ने मैंडेट दिया है, अब वहां की सरकार चलाना कांग्रेस का काम है, बीजेपी का काम नहीं है। बीजेपी का ये काम है अपोजिशन के नाते कि वो ठीक से सरकार चलाएं, जहां खराबी करेंगे वहां बीजेपी उनको क्वेश्चन मार्क खड़ा करेगी उनके सामने, लेकिन सरकार चलाना उनका काम है। अब उनको मैंडेट मिला है तो बीजेपी उनको सरकार थोड़ी चला के देगी, वो तो उनका काम है।
और एक चीज़ और है, यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं बीजेपी जो है कांग्रेस की जो तुष्टीकरण की राजनीति थी वही उसे फॉलो कर रही थी कर्नाटका में, जिसके लिए करारी हार जो है मिली है बीजेपी को। मुसलमानों को खुश करने के लिए बीजेपी ने हिंदुओं के वोट छोड़ दिए, देखिए मेरी बात सुनो, हिंदुओं को ना खुश कर दिया बीजेपी। राजनीति जो होती है ये हिंदू और मुसलमान के नाम से राजनीति नहीं होती है। ये देश हम सबका है। ये अटल बिहारी वाजपेयी साहब का हिंदुस्तान है तो ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब का भी हिंदुस्तान है। अजीमो शान चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु और रानी झांसी जैसे मायानाज क्रांतिकारी लोगों ने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए कुर्बानी दी, तो अशफाकुल्ला खां साहब, बहादुर शाह जफ़र जैसे मायानाज लोगों ने भी फांसी के फंदे गले में डाले जनाब। और जम्मू कश्मीर में मोहम्मद मकबूल शेरवानी साहब ने जो तिरंगा झंडा 1947 में बारामूला में लगाया और पाकिस्तानियों से जंग लड़ी, तो वो भी तो हिंदुस्तानी थे। ये हिंदुस्तान हम सबका है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। चलिए, शब्दावली की कोई कमी नहीं है हमारे रैना साहब के पास। जाते जाते रैना साहब एक सवाल और पूछना चाहेंगे, G20 के बाद क्या फेरबदल होने वाला है, जम्मू कश्मीर की आवाम को क्या मिलना है? G20 की बैठक अपने आप में यहाँ होना एक बहुत ही सिग्निफिकेंट कदम है। हम प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने G20 जो बड़े बड़े ममालिक हैं इस ग्रुप में, उनको एक चांस दिया है वो खुद जम्मू कश्मीर आके देखें कि जम्मू कश्मीर के लोग कैसे यहाँ रहते हैं, कितनी प्यार मोहब्बत इखलाक से यहाँ अमन से रहते हैं। एक मौका दिया है मोदी साहब ने अच्छी, और हम इंतज़ार कर रहे हैं G20 की बैठक का, बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है। रैना साहब, कश्मीर से लगातार फ़ोन कॉल्स आते हैं, आप ही के भाई बंधु हैं, आपके अजीज़ ऑल जम्मू बेस रिजर्व्ड कैटेगरी के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो पूछ रहे हैं कि हमारी पॉलिसी फ्रेमिंग हो चुकी है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन में देरी क्यों, कब होगा? चलिए कोशिश करेंगे जल्दी हो। आप ही के आश्वासन पर वो कश्मीर गए, कोशिश करेंगे जल्दी हो। कितनी कोशिश रैना साहब? कोशिश साल हो गया ये कोशिश करेंगे, पूरी कोशिश करेंगे। तो आप सभी ने देखा कि रैना साहब का क्या कहना है तमाम मसलों पर, कर्नाटका से रिलेटेड हो चाहे फिर वो G20 की बात हो। शब्दावली की यहाँ पर कोई कमी नहीं है रैना साहब के पास। आप ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। मैं हूँ प्रशांत सरीन, द टाइपराइटर।